নমস্কার, আন প্রণাম টু অল অফ ইউ। এগেন আই এম কমিং ব্যাক টু মাই চ্যানেল অসিত গমেন্টুল গুরু। টুডে আই উইল ডিসকাস ডেপুটেশন অ্যান্ড ফরেন সার্ভিস পার্ট ওয়ান। আই উইল ডিসকাস দ্য ফান্ডামেন্টাল থিংস, জেনারেল কন্ডিশনস রিলেটেড টু দ্য ডেপুটেশন অ্যান্ড ফরেন সার্ভিস, অ্যান্ড ইন সাবসিকুয়েন্ট টাইম আই উইল ট্রাই টু কমপ্লিট দ্য কমপ্লিট পোর্শন অফ ডেপুটেশন অ্যান্ড ফরেন সার্ভিস। সো মাই ফ্রেন্ডস, ইফ ইউ হ্যাভ নট সাবস্ক্রাইব মাই চ্যানেল, প্লিজ সাবস্ক্রাইব মাই চ্যানেল। Also like my channel and also share my channel. Definitely it would be beneficial for others related to the government exam. So my friends, if you need a PDF, then my WhatsApp number is 8327782034. Then you contact with my WhatsApp number. My Telegram channel link is there, t.me/BAPI2034. Also try to join my Telegram channel so that you can up to date yourself. So I do not want to waste more time. Now I am going to discuss deputation and foreign service part 1. So you see, the meaning of deputation, it is given appointment of a government employee by transfer outside his normal field of deployment is termed as deputation. Such appointment is for a limited period, at the end of which the employee reverts to the parent cadre. Deputation is transferred to another post within the central or state governments. आपको याद रखना है कि जो deputation में one central government department, your parent central government department to other central government department. Suppose another option from your parent central government department to other state government department. Similarly, from state government department to central government department. From your cadre, basically parent cadre, state government department to any other state government department. So it means you go to the X cadre post. Suppose one example, you see, if you transfer from postal department to health department, from railway to health department, from railway to education department. So X cadre post, you go for the X cadre post, aapko jana hai. और वहां पे टेम्पररी पीरियड के लिए जाना है, और यहां पर आपको जो सैलरी मिलेगा वही फ्रॉम कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट, एंड ऑल्सो फ्रॉम कंसोलिडेटेड फंड ऑफ यूनियन टेरिटोरी। सो आपको कंसोलिडेटेड फंड से आपको सैलरी मिलेगा, और टेम्पररी पीरियड के लिए आपको जाना है, ठीक है। और फिर आफ्टर आई मीन्स कंप्लीशन ऑफ द पीरियड यू रिवर्ट बैक टू योर पेरेंट कैडर, ठीक है। यहां पर एक आप देख लीजिए, यहां पर एक फ्लो चार्ट दिया गया है। ये सब एक कैडर पोस्ट, क्योंकि आपका पेरेंट कैडर से आप अदर कैडर में जा रहे हो, सेंट्रल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट टू अदर सेंट्रल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट टू स्टेट गवर्नमेंट डिपार्टमेंट, स्टेट गवर्नमेंट डिपार्टमेंट टू सेंट्रल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट, स्टेट गवर्नमेंट डिपार्टमेंट टू अदर स्टेट गवर्नमेंट डिपार्टमेंट। और यहां पर याद रखना है, ये सब एक स्कैडर पोस्ट में अभी बताया कि जैसे आप रेलवे में काम कर रहे हो, अभी डेपुटेशन में आप एजुकेशन डिपार्टमेंट में चले गए कि आप पोस्टल डिपार्टमेंट में चले गए, तो इसको हम डेपुटेशन बोलेंगे। तो जब आपका पेरेंट कैडर से अलग हो गया, क्योंकि आप पोस्टल डिपार्टमेंट में हो, आप अभी जाकर हेल्थ डिपार्टमेंट में काम करोगे, आप जाकर अभी टेम्पररी पीरियड के लिए पोस्टल डिपार्टमेंट में काम करोगे कि एजुकेशन डिपार्टमेंट में काम करोगे, ठीक है, ये इसको हम डेपुटेशन बोलते हैं। और यहां पर आपको सैलरी बेसिकली कंसोलिडेटेड फंड से ही मिलेगा, ठीक है, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलो नेक्स्ट हम देखते हैं मीनिंग ऑफ फॉरेन सर्विस। फॉरेन सर्विस मीन सर्विस इन विच ए गवर्नमेंट सर्वेंट रिसीव्स हिज पे विद द सैंक्शन ऑफ द गवर्नमेंट। इसके ऊपर क्वेश्चन आता है, आपको जो आप जो भी पे रिसीव करोगे उसको गवर्नमेंट सैंक्शन करेगा, from any source other than the consolidated fund of India or the consolidated fund of a state or the consolidated fund of union territory. तो यहां पर आपको दो question twist करके पूछ सकता है। यहां पर जो आपका pay fixation होगा वो government ही sanction करेगा, और यहां पर आपको जो salary मिलेगा वो consolidated fund of consolidated fund से नहीं मिलेगा, क्योंकि deputation case में क्या है, आप direct department में central to central, सेंट्रल टू स्टेट की, स्टेट टू सेंट्रल की, फ्रॉम योर पेरेंट कैडर स्टेट डिपार्टमेंट टू अदर स्टेट डिपार्टमेंट, तो वहां पर आपको सैलरी कंसोलिडेटेड फंड से ही मिलेगा। मगर यहां पर फॉरेन सर्विस में क्या है, आप जब ऑटोनोमस बॉडी में ज्वाइन करोगे, आप जब लोकल बॉडी में ज्वाइन करोगे,
ठीक है, वहां पर आपका उनका जो ओन फंड है वहां से आपको सैलरी मिलेगा, इसलिए यहां पर दे दिया भाई अदर देन द कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया और द कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट और द कंसोलिडेटेड फंड ऑफ यूनियन टेरिटोरी। यहां पर दो क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, एक है तो आपका जो जो पे मिलेगा उसको गवर्नमेंट सैंक्शन करेगा और आपको जो सैलरी मिलेगा फ्रॉम अदर देन द कंसोलिडेटेड फंड। ठीक है, इसमें आपको कोई डेफिनेशन, सपोज आप इंटरव्यू फेस कर रहे हो तो आपको पूछ सकते हैं कि व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन डेपुटेशन एंड फॉरेन सर्विस। वैसे ही आप टेम्पररी पीरियड के लिए जाओगे और अगेन आफ्टर टेम्पररी पीरियड अगेन यू रिवर्ट बैक टू द पेरेंट कैडर। ठीक है, ठीक है, समझ में आया। नेक्स्ट चलते हैं, यहां पर दे दिया है फॉरेन सर्विस केस में सेंट्रल और स्टेट डिपार्टमेंट्स टू सेंट्रल और स्टेट ऑटोनोमस बॉडीज, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स, लोकल बॉडीज, यूनिवर्सिटीज एटसेट्रा। ठीक है, आप जब सेंट्रल आपका पेरेंट कैडर डिपार्टमेंट से आप अभी ऑटोनोमस बॉडी को जा रहे हो कि पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग को जा रहे हो, कोई लोकल बॉडी को जा रहे हो, कोई यूनिवर्सिटी को जा रहे हो, तो ये हम फॉरेन सर्विस बोलेंगे। और वहां पर वैसा ही स्टेट डिपार्टमेंट से सेंट्रल ऑटोनोमस की स्टेट ऑटोनोमस बॉडीज, PSU, लोकल बॉडीज और यूनिवर्सिटीज एटसेट्रा। आपको एक दो चीज यहां पर ध्यान देना है, फॉरेन सर्विस में आपको जो सैलरी मिलेगा वो कंसोलिडेटेड फंड से नहीं मिलेगा। जैसे आप अभी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग में ज्वाइन करोगे तो उन तो आपको जो सैलरी मिलेगा उनका फंड से मिलेगा। हाउ मच सैलरी यू आर गेटिंग, इट कैन बी डिराइव फ्रॉम द ओन फंड ऑफ PSU, इट कैन बी डिराइव फ्रॉम द ओन फंड ऑफ ऑटोनोमस बॉडी। ठीक है, और इट कैन बी डिराइव फ्रॉम द ओन फंड ऑफ द लोकल बॉडी। समझ में आ गया? तो यहां पर वही आप एक्स कैडर पोस्ट में जा रहे हो और टेम्पररी पीरियड के लिए जा रहे हो, अगेन आप आपका पेरेंट वो जो टेन्योर के लिए जा रहे हो वो खत्म होने के बाद आप अगेन यू रिवर्ट बैक टू योर पेरेंट कैडर, वो सभी है मगर डिफरेंस यही है। और यहाँ पर जो पे फिक्सेशन होगा फॉरेन सर्विस में उसको एक्चुअली ये इट मीन्स गवर्नमेंट ही अलाउ करेगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट पार्ट को चलेंगे। इंपोर्टेंट कंडीशंस देखेंगे, इसमें बहुत इंपोर्टेंट पॉइंट्स है। इंपॉर्टेंट कंडीशंस गवर्निंग फॉरेन सर्विस, ऑल द टर्म्स एंड कंडीशंस ऑफ ए गवर्नमेंट सर्वेंट ट्रांसफर टू फॉरेन सर्विस शुड बी सेटल्ड वेल इन एडवांस, शुड बी सेटल्ड वेल इन एडवांस इन कंसल्टेशन विद द फॉरेन एम्प्लॉयर एंड कम्युनिकेटेड टू द फॉरेन एम्प्लॉयर, द अकाउंट्स ऑफिसर एंड द गवर्नमेंट सर्वेंट कंसर्न बिफोर रिलीव। इसके ऊपर एक क्वेश्चन आता है, तो एडवांस में फॉरेन एम्प्लॉयर के साथ कंसल्ट किया जाएगा और कम्युनिकेट किया जाएगा। जो आपका जो पेरेंट कैडर का जो अकाउंट्स ऑफिसर है, PAO, पे एंड अकाउंट्स ऑफिसर, उनको इन्फॉर्म किया जाएगा और कंसर्न गवर्नमेंट सर्वेंट जो फॉरेन सर्विस में जा रहा है उसको इन्फॉर्म किया जाएगा। तो ये सब कंप्लीट होगा इट मीन्स इन एडवांस। समझ में आ रहा है? तो जो भी टर्म्स एंड कंडीशन है सर्विस का, इट मस्ट बी सेटल्ड इन एडवांस आफ्टर कंसल्टिंग विद द फॉरेन एम्प्लॉयर और अकाउंट्स ऑफिसर ऑफ द पेरेंट कैडर। आपका आप जो डिपार्टमेंट में काम कर रहे हो, ओके, भाई आपका पेरेंट कैडर है, भाई आपका लेंडिंग डिपार्टमेंट है और आप फॉरेन सर्विस में जो न्यू डिपार्टमेंट को जा रहे हो वो बोरोइंग डिपार्टमेंट है। ठीक है, तो आपका जो पेरेंट कैडर का जो पे एंड अकाउंट्स ऑफिसर है, PAO है, उनको इन्फॉर्म किया जाएगा और जो गवर्नमेंट सर्वेंट फॉरेन सर्विस में जा रहा है उनको भी इन्फॉर्म किया जाएगा। तीनों को इन्फॉर्म किया जाएगा जो टर्म्स एंड कंडीशन है सर्विस का, ओके, वेल इन एडवांस। समझ में आ गया? इसके ऊपर भी क्वेश्चन एक आ सकता है। नेक्स्ट वन, इफ फॉरेन सर्विस इन्वॉल्व्स अजम्पशन ऑफ ड्यूटीज एंड रेस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ ग्रेटर इंपोर्टेंस, ड्यूटीज एंड रेस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ ग्रेटर इंपोर्टेंस, तो उसी के हिसाब से आपका पे फिक्स होगा। यदि आपका ड्यूटीज एंड रेस्पॉन्सिबिलिटीज जो है वो थोड़ा हायर है, आप पेरेंट कैडर में जो जो काम कर रहे थे अभी जब आप फॉरेन सर्विस में जाओगे वहां पर रेस्पॉन्सिबिलिटी थोड़ा ज्यादा होगा और ड्यूटी थोड़ा आपको इट मीन्स अब डिग्री में मेजर करेंगे, थोड़ा हाई डिग्री का होगा तो उसके हिसाब से आपका पे फिक्सेशन किया जाएगा। ठीक है, तो यहां पर भी इसको याद रखना है कि ड्यूटीज एंड रेस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ ग्रेटर इंपोर्टेंस, इसको देखकर, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, ड्यूटीज एंड रेस्पॉन्सिबिलिटी ग्रेटर, इसको देखकर आपका पे फिक्सेशन होगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। अच्छा, फॉरेन सर्विस कब से कमेंस होगा? ना, फॉरेन सर्विस कमेंसेस फ्रॉम द फॉरेन सर्विस कमेंसेस फ्रॉम द डेट ऑफ रिलीफ फ्रॉम गवर्नमेंट सर्विस। इसके ऊपर क्वेश्चन आएगा, जब आपको आपका पेरेंट कैडर आपको रिलीव कर देगा, ओके, वहां से आपका फॉरेन सर्विस कमेंस हो गया।
एक बार आपका पेरेंट डिपार्टमेंट से आप जब रिलीव हो गए, उसी से आपका फॉरेन सर्विस कमेंस हो गया। एंड कब एंड होगा? जब आप एंड एंड्स ऑन द डेट ऑफ टेकिंग ओवर चार्ज ऑन रिवर्सन फ्रॉम फॉरेन सर्विस। जब आप फॉरेन सर्विस में रिवर्ट कर जाओगे और फिर आप पेरेंट कैडर में चार्ज को टेक ओवर करोगे, वहां पर वो फॉरेन सर्विस एंड हो जाएगा। तो इसके ऊपर मोस्ट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आई मीन्स व्हेन द फॉरेन सर्विस कमेंसेस एंड व्हेन इट एंड्स। तो कमेंसेस कब होगा? जब आपको रिलीव कर दिया जाएगा। जिस डेट में आपको रिलीव कर दिया गया, तो रिलीव कर देने के बाद इमीडिएटली आपका फॉरेन सर्विस कमेंस हो गया। और कब एंड होगा? जब आपका पेरेंट कैडर को रिवर्ट हो गए आगे, ठीक है। और चार्ज आप क्या क्या किया गया? आपको चार्ज इट मीन्स हैंड ओवर किया गया, ठीक है, कि आप इट मीन्स अगेन इट मीन्स टेकिंग ओवर चार्ज, तब आपका फॉरेन सर्विस एंड हो गया। तो इसके ऊपर क्वेश्चन आता है, ठीक है। एंड एंड्स ऑन द डेट ऑफ टेकिंग ओवर चार्ज एंड रिवर्सन फ्रॉम फॉरेन सर्विस। समझ आ गया इसके ऊपर क्वेश्चन? वह ध्यान से ये इसको रिमेम्बर करना है आपको। पे विल बी ड्रॉन फ्रॉम द फॉरेन एम्प्लॉयर ड्यूरिंग द एंटायर फॉरेन सर्विस। एंटायर फॉरेन सर्विस में आपको जो पे आप ड्रॉ करोगे, वो आपका फॉरेन एम्प्लॉयर आपको देगा, ठीक है। आपका पेरेंट एम्प्लॉयर नहीं देगा, आपका फॉरेन एम्प्लॉयर, आपका जो भी पे है वो बेसिकली गवर्नमेंट के साथ कंसल्ट, जानता हो, क्योंकि वेल इन एडवांस ये सब कंसल्ट होगा, ठीक है। तो फॉरेन एम्प्लॉयर ही आपका पे को आपको ये इट मीन्स पे करेगा, ठीक है। पे विल बी ड्रॉन फ्रॉम द फॉरेन एम्प्लॉयर ड्यूरिंग द एंटायर फॉरेन सर्विस। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। नेक्स्ट वन, इफ ए गवर्नमेंट सर्वेंट इज ट्रांसफर टू फॉरेन सर्विस ड्यूरिंग लीव। यदि आपका ट्रांसफर होता है लीव में, ठीक है, आप लीव में हो, आपका ट्रांसफर हो गया, मगर जिस डेट में आपको ऑर्डर मिलेगा, उसी डेट से, जिस डेट में आपको ऑर्डर मिलेगा ना, ये फॉरेन सर्विस के लिए आपको ऑर्डर मिलेगा, उसी डेट से वो शुरू हो गया, आपका फॉरेन सर्विस कमेंस हो गया। तो आप लीव में हो, इसमें कोई ये नहीं है कि ये आप सोचोगे कि सपोज मेरा लीव कंप्लीशन होने के बाद ही फॉरेन सर्विस कमेंस होगा, ऐसा नहीं। आप बेसिकली जिस फ्रॉम द डेट ऑफ द ऑर्डर, जिस ऑर्डर जो है, जिस डेट से है, वहां से एक्चुअली आपको बेसिकली आपका फॉरेन सर्विस कमेंस हो जाएगा, और आपको जो लीव सैलरी मिल रहा है वो बंद हो जाएगा, सीज हो जाएगा, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर भी क्वेश्चन आता है। तो इफ ए गवर्नमेंट सर्वेंट इज ट्रांसफर टू फॉरेन सर्विस ड्यूरिंग लीव, फॉरेन्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, फॉरेन सर्विस कमेंसेस फ्रॉम द डेट ऑफ द ऑर्डर, ठीक है, एंड नो लीव सैलरी विल बी पेड आफ्टर दिस डेट, ठीक है। चलो नेक्स्ट अदर कंडीशंस को देखेंगे। नो ग्रेच्युटी और पेंशन शुड बी रिसीव्ड फ्रॉम द फॉरेन एम्प्लॉयर विदाउट द सैंक्शन ऑफ द गवर्नमेंट। आपको फॉरेन एम्प्लॉयर से कोई ग्रेच्युटी कोई पेंशन रिसीव नहीं करना है विदाउट द सैंक्शन ऑफ द गवर्नमेंट। ये पॉइंट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप चाहते हो कि ग्रेच्युटी पेंशन आप फॉरेन एम्प्लॉयर से लोगे, तो वहां पर गवर्नमेंट का सैंक्शन चाहिए। विदाउट द सैंक्शन ऑफ द गवर्नमेंट यू कैन नॉट रिसीव एनी ग्रेच्युटी और पेंशन, ओके, फ्रॉम द फॉरेन एम्प्लॉयर। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट वन, कंट्रीब्यूशन एट द प्रेस्क्राइब रेट्स हैव टू बी पेड टू गवर्नमेंट फॉर पेंशन और सीपीएफ एंड लीव सैलरी। तो दो प्रकार का कंट्रीब्यूशन होता है, एक है आपका पेंशन कंट्रीब्यूशन और एक है लीव सैलरी कंट्रीब्यूशन। ये दोनों कंट्रीब्यूशन देना पड़ेगा। ये जो कंट्रीब्यूशन, दो आपको यह ध्यान रखना है, जो आपका जो बेसिकली डेपुटेशन और फॉरेन सर्विस में दो प्रकार का कंट्रीब्यूशन होता है। एक है आपका जो पेंशन कंट्रीब्यूशन है और आपका लीव सैलरी कंट्रीब्यूशन, और उसको कौन पे करेगा? आइदर फॉरेन एम्प्लॉयर। फॉरेन एम्प्लॉयर मना कर देता है तो कंसर्न गवर्नमेंट एम्प्लॉई वो पेमेंट करेगा। दो कंट्रीब्यूशन जाएगा, क्योंकि जो लीव सैलरी पेंशन तो जाएगा, पेंशन कंट्रीब्यूशन तो जाएगा। लीव सैलरी कंट्रीब्यूशन क्या है? आप अभी तो आप आपका पेरेंट कार्ड को छोड़ के आप फॉरेन एम्प्लॉयर, फॉरेन सर्विस में आप काम कर रहे हो, तो इसलिए अभी आप आपका पेरेंट कैडर एक्चुअली जो आपका लीव है, जो लीव इन ड्यू को वो एक्चुअली कौन मेंटेन कर रहा है? आपका पेरेंट डिपार्टमेंट मेंटेन कर रहा है। तो यहाँ पर आप जैसे लीव लोगे फॉरेन सर्विस में, तो वहां पर एक्चुअली आपको लीव सैलरी फॉरेन एम्प्लॉयर नहीं देगा, क्योंकि एक कंट्रीब्यूशन जाएगा। यदि फॉरेन एम्प्लॉयर आपको लीव सैलरी देता है, तो फॉरेन एम्प्लॉयर वहां वहां पे क्या करेगा ना, आपका पेरेंट कैडर से वो रिसीव करेगा आप जो कंट्रीब्यूट किया है फॉरेन सैलरी, जो लीव सैलरी कंट्रीब्यूशन।
तो ये ध्यान देना है। तो आपको दो कंट्रीब्यूशंस देना है, एक है पेंशन के लिए तो कंट्रीब्यूशन जाएगा, और एक है लीव सैलरी कंट्रीब्यूशन आपको देना है। यदि आपको लीव सैलरी, जब आप लीव लेते हो और वो लीव सैलरी आपको फॉरेन एम्प्लॉयर देता है, तो फॉरेन एम्प्लॉयर वो लीव सैलरी को किससे कलेक्ट करेगा? आपका पेरेंट कैडर डिपार्टमेंट से कलेक्ट करेगा। समझ में आ रहा है कि नहीं? क्योंकि आप एक्चुअली परमानेंट एम्प्लॉय नहीं हो, फॉरेन एम्प्लॉयर का, आप एक टेम्पररी एम्प्लॉय हो। ओके, तो इसलिए दो कंट्रीब्यूशन जाता है। द कंट्रीब्यूशंस आर नॉट पेबल, अच्छा जब लीव में आप जाते हो वो कंट्रीब्यूशन, दोनों कंट्रीब्यूशंस नहीं दिया जाएगा। तो कंट्रीब्यूशंस आर नॉट पेबल ड्यूरिंग लीव टेकन व्हाइल इन फॉरेन सर्विस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, जब आप लीव लेते हो तो ये दो कंट्रीब्यूशंस जो है आप नहीं दोगे, पेंशन कंट्रीब्यूशन की लीव सैलरी कंट्रीब्यूशन आपको देना नहीं पड़ेगा। तो ये जो कंट्रीब्यूशन है, यदि फॉरेन एम्प्लॉयर देता है, आइदर पे बाय द फॉरेन एम्प्लॉयर, यदि दोनों कंट्रीब्यूशन फॉरेन एम्प्लॉयर नहीं देगा तो कौन देगा? कंसर्न एम्प्लॉयर, कंसर्न एम्प्लॉय देगा, आपको याद रखना है। तो आइदर और, ये जो दोनों कंट्रीब्यूशन, आइदर पे बाय फॉरेन एम्प्लॉयर, फॉरेन एम्प्लॉयर मना कर देता है, और पे बाय द कंसर्न गवर्नमेंट एम्प्लॉय, ठीक है। लीव सैलरी कंट्रीब्यूशन इज पेबल ओनली व्हेन द फॉरेन सर्विस इज इन इंडिया, यदि आपका फॉरेन सर्विस इंडिया में है आपको लीव सैलरी कंट्रीब्यूशन देना पड़ेगा। क्योंकि आप जो लीव ले रहे हो वो जो लीव का जो बेसिकली मेंटेन होता है आपका सर्विस बुक में, वो मेंटेन कर रहा है पेरेंट कैडर। पेरेंट कैडर आपका जो सर्विस बुक में लीव को मेंटेन कर रहा है। यहां पर आप फॉरेन सर्विस में लीव ले रहे हो मींस, ठीक है, वो आपको लीव सैलरी नहीं देगा। आपका जो कंट्रीब्यूशन जा रहा है आपका पेरेंट कैडर को, वहां से आपको लीव सैलरी मिलेगा। तो ओनली इंडिया में आपको लीव सैलरी कंट्रीब्यूशन देना है, और आउट ऑफ इंडिया में जा रहे हो कोई लीव सैलरी कंट्रीब्यूशन नहीं देना है, क्योंकि उनका जो है आउट ऑफ इंडिया, आपका फॉरेन सर्विस में जा रहे हो आप, तो वहां पर आपका पेरेंट कैडर आपका लीव को मेंटेन नहीं करेगा। वहां पर उनका जो लीव है आउट ऑफ इंडिया कैडर में, आप आउट ऑफ अब्रॉड में काम करने के लिए जा रहे हो, वहां पर जो भी लीव है वो मेंटेन करेंगे और आपको लीव सैलरी देंगे। तो वहां पर आपको लीव सैलरी देना नहीं पड़ेगा। मगर इंडिया में आपका फॉरेन सर्विस इंडिया में है तो आपको लीव सैलरी देना पड़ेगा, क्योंकि आप जॉब लीव में जाते हो आपका जो फॉरेन एम्प्लॉयर आपको लीव सैलरी नहीं देगा। आप जो कंट्रीब्यूट कर रहे हो, चाहे फॉरेन एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट कर रहा है कि आप कंट्रीब्यूट कर रहे हो, वहां से आपको लीव सैलरी मिलेगा। और आउट ऑफ इंडिया में जा रहे हो तो जो पेरेंट कैडर का लीव रूल है वहां पर लागू नहीं होगा, और उनका लीव रूल लागू होगा। वैसे ही आपका जो लीव है वहां वहां पे डेबिट होगा, आपका पेरेंट कैडर में डेबिट नहीं होगा, वहां पे डेबिट होगा, और वहां पे आपको लीव सैलरी मिलेगा, और इस केस में आपको लीव सैलरी कंट्रीब्यूशन देना नहीं पड़ेगा। ये दो चीज आपको ध्यान देना है, इंडिया में फॉरेन सर्विस इन इंडिया लीव सैलरी कंट्रीब्यूशन देना पड़ेगा, और आउट ऑफ इंडिया आपको लीव सैलरी कंट्रीब्यूशन देना नहीं पड़ेगा। और इन इंडिया में आपका फॉरेन सर्विस है तो वो जो लीव अकाउंट है मेंटेन करेगा पेरेंट कैडर, मगर आउट ऑफ इंडिया आप लीव फॉरेन सर्विस में जा रहे हो तो वहां पर आपका पेरेंट कैडर का लीव रूल नहीं चलेगा, और उनका लीव रूल चलेगा, और वो लीव सैलरी देंगे, और आपको वैसा ही कोई लीव सैलरी कंट्रीब्यूशन देना नहीं पड़ेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट था। चलो नेक्स्ट पार्ट देखेंगे, ड्यूरिंग फॉरेन सर्विस आउट ऑफ इंडिया व्हेन लीव सैलरी कंट्रीब्यूशन आर नॉट रिकवर्ड, लीव एंड लीव सैलरी मे बी ग्रांटेड बाय द फॉरेन एम्प्लॉयर। अभी मैं बताया, आप लीव एंड लीव सैलरी मे बी ग्रांटेड बाय द फॉरेन एम्प्लॉयर। तो आप आउट ऑफ इंडिया में, जब आप फॉरेन सर्विस में जा रहे हो तो आपको तो लीव सैलरी कंट्रीब्यूशन देना नहीं पड़ेगा। तो वो जो जो फॉरेन एम्प्लॉयर है उसका जो लीव है, कि जो लीव रूल्स है वही लागू होगा, और वहां पर लीव सैलरी फॉरेन एम्प्लॉयर ही देगा। तो लीव एंड लीव सैलरी मे बी ग्रांटेड बाय द फॉरेन एम्प्लॉयर, मगर ये आउट ऑफ इंडिया का बात आता है, आउट ऑफ इंडिया का बात आता है। ओके, इन सच केसेस द पीरियड ऑफ फॉरेन सर्विस विल नॉट काउंट। तो यहां पर क्या है, द पीरियड ऑफ फॉरेन सर्विस विल नॉट काउंट फॉर अर्निंग लीव। तो आपको यहां पर ये जो है लीव रूल्स, क्योंकि जो आउट ऑफ इंडिया, ये सब ये जो पॉइंट है ये रिलेटेड टू द आउट ऑफ इंडिया, तो वहां पर आपको जो ईएल है बेसिकली यहां पे पेरेंट कैडर में नहीं मिलेगा, क्योंकि इन इंडिया होता तो लीव रूल किसका लागू होता है? पेरेंट कैडर का, और पेरेंट कैडर आपका लीव अकाउंट को मेंटेन करता है। पर आउट ऑफ इंडिया है तो आउट ऑफ इंडिया है तो फॉरेन एम्प्लॉयर का लीव रूल चलेगा, और वो लीव सैलरी देगा, और वो आपका लीव अकाउंट को मेंटेन करेगा। ये आप पेरेंट कैडर का कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है,
क्योंकि पेरेंट कैडर का लीव रूल लागू नहीं होगा, समझ में आ रही? तो यहां पर क्या है, ये जो पीरियड आप जितना दिन सर्विस फॉरेन सर्विस किया ना, उस केस में आपको ईएल नहीं मिलेगा, क्योंकि आप ये सब रिलेटेड टू आउट ऑफ इंडिया, क्योंकि वो जो लीव रूल चलेगा वो बेसिकली फॉरेन एम्प्लॉयर का चलेगा। तो आप जितना दिन काम किया, जैसे हमको बेसिकली जो ईएल मिलता है ना, फर्स्ट 6 months में 15 days है, नेक्स्ट 6 months में 15 days है, इसे 30 ईएल मिलता है। तो जितना दिन आप आउट ऑफ इंडिया फॉरेन सर्विस में आप काम कर रहे हो वो काउंट नहीं होगा ईएल के लिए। एंड द लीव ग्रांटेड बाय द फॉरेन एम्प्लॉयर ड्यूरिंग फॉरेन सर्विस विल नॉट बी डेबिटेड। तो वैसा ही आप जो भी लीव ले रहे हो फॉरेन सर्विस में, तो आपका पेरेंट कैडर में जो लीव ड्यू है उससे डेबिट नहीं होगा, क्योंकि ये सब रिलेटेड टू आउट ऑफ इंडिया, क्योंकि वहां का लीव रूल लागू होगा, वो लीव अकाउंट को मेंटेन करेंगे, वो आपको लीव सैलरी देंगे। तो यहां पर पेरेंट कैडर में जितना जो पीरियड आप फॉरेन सर्विस में गया उसके लिए आपको पेरेंट कैडर में ईएल नहीं मिलेगा, कि पेरेंट कैडर आपका लीव अकाउंट को मेंटेन नहीं करेगा। ठीक है, समझ में आ गया? तो ये चीज था, ये आउट ऑफ इंडिया है, ये आउट ऑफ इंडिया, मगर इन इंडिया में होता है आपका फॉरेन सर्विस, विद इन इंडिया आपका फॉरेन सर्विस है, तो जो भी लीव रूल है और आपका लीव अकाउंट मेंटेन करेगा पेरेंट कैडर, इसीलिए लीव सैलरी कंट्रीब्यूशन आपको देना पड़ेगा, क्योंकि आप जब फॉरेन सर्विस में लीव ले रहे हो, विद इन इंडिया के बात बोल रहा हूं, आप जब लीव ले रहे हो वहां पर आपको फॉरेन एम्प्लॉयर लीव सैलरी नहीं देगा, क्योंकि आप एक्चुअली टेम्पररी पीरियड के लिए आए हो और जो लीव रूल्स है वो पेरेंट कैडर का लीव रूल चल रहा है और पेरेंट कैडर ही आपका लीव अकाउंट को मेंटेन कर रहा है, और आप जो लीव ले रहे हो ओके, वो वहां पर पेरेंट कैडर से डेबिट होगा, और पेरेंट कैडर आप जो लीव सैलरी कंट्रीब्यूशन दे रहे हो, चाहे आपका फॉरेन एम्प्लॉयर हो कि चाहे आप हो, मैं अभी बताया था इन इंडिया में जब आप लीव लेते हो तो आपका लीव सैलरी कंट्रीब्यूशन आइदर पे बाय द फॉरेन एम्प्लॉयर, और इफ फॉरेन एम्प्लॉयर फेल टू पे देन द कंसर्न एम्प्लॉय ओके पे द लीव सैलरी कंट्रीब्यूशन टू द पेरेंट कैडर डिपार्टमेंट। ये सब मैं बताया था, ठीक है? इसके ऊपर थोड़ा आपका क्लियर हो गया होगा। चलो नेक्स्ट पार्ट को चलते हैं। नेक्स्ट है, गवर्नमेंट सर्वेंट डेप्यूटेड ऑन फॉरेन सर्विस फॉर 3 ईयर्स और मोर, ए गवर्नमेंट सर्वेंट डेप्यूटेड ऑन फॉरेन सर्विस फॉर 3 ईयर्स मोर टू द यूनाइटेड नेशन सेक्रेटरियट और अदर यूएन बॉडीज, द आईएमएफ, इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड, इंटरनेशनल बैंक फॉर रिकंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट, वर्ल्ड बैंक एंड एशियन डेवलपमेंट बैंक और द कॉमनवेल्थ सेक्रेटरियट, हाज एन ऑप्शन टू पे द पेंशन कंट्रीब्यूशन टू द गवर्नमेंट। ओके, आप सपोज जैसे डेपुटेशन फॉरेन सर्विस में जा रहे हो, ओके, ये सब यूनाइटेड नेशन सेक्रेटरियट है, यूएन बॉडीज है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है, आईबीआरडी और वर्ल्ड बैंक है, एशियन डेवलपमेंट बैंक है, कॉमनवेल्थ सेक्रेटरियट है, और वहां पर आपको पेंशन कंट्रीब्यूशन देना पड़ेगा। आप पेंशन कंट्रीब्यूशन दे रहे हो टू द गवर्नमेंट, आप चाहे ये सब बॉडीज में काम कर रहे हो मगर आप पेंशन कंट्रीब्यूशन दे रहे हो गवर्नमेंट को, तो वो जितना दिन आप ये सब ऑर्गेनाइजेशंस में काम करोगे वो काउंट होगा, वो क्वालिफाइंग सर्विस में काउंट किया जाएगा पेंशन के लिए, एंड काउंट सच सर्विस एज क्वालिफाइंग सर्विस फॉर पेंशन और अवेल ऑफ द रिटायरमेंट बेनिफिट्स अंडर द रूल्स ऑफ अफोरसेड ऑर्गेनाइजेशंस एंड नॉट काउंट सच सर्विस एज क्वालिफाइंग फॉर पेंशन। तो आपको याद रखना है कि आप जैसे ये सब बॉडीज में काम करोगे जाकर, और वहां पर आप पेंशन कंट्रीब्यूट करोगे, पेंशन कंट्रीब्यूशन करोगे गवर्नमेंट को, तो आप जितना दिन काम किया ये सब बॉडीज में, तो वो काउंट होगा क्वालिफाइंग सर्विस में पेंशन के लिए। यदि आप जो अफोर मेंशन्ड ऑर्गेनाइजेशन से, तो उनका बेसिकली जो पेंशन रूल्स है आप फॉलो करोगे, तो जितना दिन आप, तो आपको पेंशन कंट्रीब्यूशन गवर्नमेंट को देना नहीं पड़ेगा, क्योंकि आप जो फॉरेन सर्विस में जितना पीरियड काम कर रहे हो वो अफोर मेंशन बॉडीज का पेंशन रूल को आप फॉलो किया, तो इस केस में आपको पेंशन कंट्रीब्यूशन गवर्नमेंट को देना नहीं पड़ेगा। तो इस केस में क्या होगा, जितना दिन आप फॉरेन सर्विस में काम करोगे तो वो पीरियड एक्चुअली आपका क्वालिफाइंग सर्विस, जो आपका गवर्नमेंट पेंशन दे रहा है वो क्वालिफाइंग सर्विस में इंक्लूड नहीं होगा। ठीक है, ये चीज को थोड़ा ध्यान देना है। नेक्स्ट पार्ट को चलेंगे। ए गवर्नमेंट सर्वेंट ऑन फॉरेन सर्विस इज एंटाइटल्ड टू प्रोफॉर्मा प्रमोशन इन हिज पेरेंट डिपार्टमेंट। एक प्रोफॉर्मा प्रमोशन क्या है मैं बता देता हूं। जैसे आप अभी फॉरेन सर्विस में हो, फॉरेन एम्प्लॉयर,
ओके आप अभी एक बेसिकली फॉरेन सर्विस में हो, पेरेंट कैडर में नहीं हो, तो आज यूजल आपका प्रमोशन, तो जब प्रमोशन का बात आ जाता है आपका, तो आप तो अभी फॉरेन सर्विस में हो, तो इसलिए आपका जूनियर को वहां पर प्रमोट कर दिया जाएगा आपका पेरेंट कैडर में, ठीक है? आपका जूनियर को प्रमोट कर दिया जाएगा क्योंकि आप पेरेंट कैडर में नहीं हो, तो अभी आप फॉरेन सर्विस में हो, तो वहां पर आपका जूनियर को प्रमोट कर दिया जाएगा। मगर यहाँ पर प्रोफॉर्मा प्रमोशन कैसा है, आपको एज यूजुअल प्रमोशन कर दिया गया, मतलब इसको हम प्रोफॉर्मा प्रमोशन बोलते हैं। ऐसा नहीं कि आप प्रमोशन नहीं होगा, यहाँ पर जैसे आप पेरेंट कैडर में नहीं हो, अभी फॉरेन सर्विस में काम कर रहे हो, तो आपका प्रमोशन आता है, तो वहां पर आपका जूनियर को प्रमोट कर दिया जाएगा। मगर ये नहीं सोचोगे कि मुझे प्रमोशन नहीं मिलेगा, आपको एज यूजुअल यहाँ पर भी प्रमोशन ऑटोमेटिकली मिल जाएगा, और आप जब पेरेंट कैडर को जाओगे उसी तरीके से आपका सैलरी फिक्सेशन होगा और आपको आप जाकर वहां पर हायर पोस्ट में काम करोगे, ठीक है? तो वही है प्रोफॉर्मा प्रमोशन। ऐसा नहीं है कि आप बोलोगे मेरा वहां पर पेरेंट कैडर में मेरा जूनियर को प्रमोट कर दिया गया और मुझे प्रमोशन नहीं मिलेगा। एज यूजुअल आपको यहाँ पर प्रमोशन मिला, आप फॉरेन सर्विस में हो, आप अभी पेरेंट कैडर में नहीं हो, पेरेंट कैडर में आपका जूनियर को प्रमोट कर दिया गया और यहाँ पर आपको भी प्रमोशन मिल गया, तो उसको हम प्रोफॉर्मा प्रमोशन बोलते हैं। एज यूजुअल जो भी बेनिफिट्स आपको मिलेगा, आप जब चले जाओगे पेरेंट कैडर को, आप वही हायर पोस्ट में काम करोगे और आपका आपको उसी तरीके से हायर पे मिलेगा। सेकेंड पॉइंट ये जो दिया है, सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफिसर शैल बी एलिजिबल फॉर फॉरेन सर्विस, ये क्वेश्चन आता है, ओनली आफ्टर ही हैज कंप्लीटेड 9 ईयर्स ऑफ सर्विस। आप पेरेंट कैडर में 9 ईयर्स ऑफ सर्विस कंप्लीट करने के बाद आप एलिजिबल होंगे फॉरेन सर्विस के लिए, ठीक है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो 9 ईयर सर्विस के ऊपर क्वेश्चन आता है। फॉर फॉरेन सर्विस द ऑफिसर शुड नॉट हैव डेल्ट विद द बोरोइंग ऑर्गेनाइजेशन इन द लास्ट 5 ईयर्स। मैं बताया था जो आपका पेरेंट कैडर डिपार्टमेंट है वो लेंडिंग ऑर्गेनाइजेशन है, और आप जिस डिपार्टमेंट को जा रहे हो फॉरेन सर्विस में, तो वो डिपार्टमेंट को हम बोरोइंग डिपार्टमेंट बोलेंगे। तो यहां पर जो रूल है, फॉर फॉरेन सर्विस द ऑफिसर शुड नॉट हैव डेल्ट विद द बोरोइंग ऑर्गेनाइजेशन इन द लास्ट 5 ईयर्स। लास्ट 5 ईयर्स में आप जो बोरोइंग डिपार्टमेंट को जा रहे हो उसके साथ आपका कोई इट मीन्स कम्युनिकेशन नहीं था, आप कोई भी ऑफिशियल उसके साथ डील नहीं होना चाहिए जो लास्ट 5 ईयर्स में। इसके ऊपर भी क्वेश्चन आता है, ठीक है? ओके, लास्ट 5 ईयर्स में आप जिस बोरोइंग डिपार्टमेंट को जा रहे हो उसके साथ कोई ऑफिशियल डीलिंग आपका नहीं था, ठीक है? नेक्स्ट वन, ए सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफिसर शैल बी एलिजिबल फॉर फॉरेन सर्विस ओनली इफ इट इज क्लियर फ्रॉम विजिलेंस एंगल। ओके, आपको विजिलेंस डिपार्टमेंट से क्लियर सिग्नल मिलना चाहिए कि आपके ऊपर कोई विजिलेंस केस नहीं है। ओके, कोई विजिलेंस केस है तो आप फॉरेन सर्विस के लिए एलिजिबल नहीं हो, ठीक है? नेक्स्ट वन, एन ऑफिसर शैल नॉट बी अलाउड टू प्रोसीड ऑन फॉरेन सर्विस टू ऑर्गेनाइजेशंस इन विच ही और एनी ऑफ हिज ब्लड रिलेशंस इन कनेक्शन विद द स्टेटिंग ऑफ मैनेजमेंट ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट को आप थोड़ा ध्यान दो। ये पॉइंट में क्या है, इसी पॉइंट को थोड़ा आप ध्यान दो। इसमें क्या है कि आप जो बोरोइंग डिपार्टमेंट को जा रहे हो, चाहे आपका और आपका कोई ब्लड रिलेशन, उन बोरोइंग ऑर्गेनाइजेशन में उनका कोई डीलिंग नहीं रहना चाहिए, चाहे आपका हो कि आपका ब्लड रिलेशंस कोई भी हो, आपका रिलेशंस कोई भी हो, ब्लड रिलेशंस कोई भी हो, उनका रिलेशन है बोरोइंग डिपार्टमेंट के साथ, तो आप फॉरेन सर्विस में नहीं जा सकते। आप जाओगे तो वहां पर रूल को आप डेविएट करोगे, तो वही दिया है, एन ऑफिसर शैल नॉट बी अलाउड, ये दिया है देखिए, टू प्रोसीड ऑन फॉरेन सर्विस टू ऑर्गेनाइजेशंस इन व्हिच ही और शी एनी ऑफ हिज ब्लड रिलेशंस इन कनेक्शन विद द सेटिंग अप मैनेजमेंट ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन। मोड ऑफ सिलेक्शन होता है फॉर द पोस्ट, जो फॉरेन सर्विस में आप जाओगे जो पोस्ट में, उनका मोड ऑफ सिलेक्शन क्या है, बेस्ड ऑन एडवर्टाइजमेंट में होता है, आपको नॉमिनेट किया जाएगा, और डायरेक्ट ऑफर। ये तीनों को आपको याद रखना है, चाहे थ्रू एडवर्टाइजमेंट आएगा कि आप फॉरेन सर्विस में इस पोस्ट को जाना चाहते हो, आप अप्लाई करोगे और वहां पर आपको चूज किया जाएगा, और अदरवाइज आपको नॉमिनेट कर दिया जाएगा और आपको डायरेक्ट ऑफर दिया जाएगा। तीनों चीज को आपको ध्यान देना है, मोड ऑफ सिलेक्शन फॉर द पोस्ट ओके इन फॉरेन सर्विस। नेक्स्ट देखेंगे द लिमिट इज, आप एक्चुअली जो वो टेन्योर नहीं है, बेसिकली जो फॉरेन सर्विस में जा रहे हो उसका कोई फिक्स टेन्योर नहीं है, तो लिमिट है 5 ईयर्स, और एक्सटेंड होगा तो अप टू 7 ईयर्स। इसके ऊपर क्वेश्चन आता है, तो जो पीरियड होगा, जो डेपुटेशन पीरियड होगा वो 5 ईयर्स होगा, और वो एक्सटेंड होगा तो अप टू 7 ईयर्स, इसके बाद एक्सटेंड नहीं होगा, ठीक है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आपको याद रखना है। तो जो ड्यूरेशन है 5 ईयर्स है एक्चुअली नॉर्मली, और एक्सटेंड होता है तो 7 ईयर्स को जाता है।
Next one, while serving in constitutional, statutory, or multilateral or bilateral organization or international financial organizations, the officer shall be eligible to drop pay and allowances as per the scheme of the borrowing organization. The officer shall be eligible to drop pay and allowances as per the scheme of the borrowing organization. आप कोई constitutional body में जा रहे हो, कोई statutory body में जा रहे हो, कोई multilateral और bilateral organization को जा रहे हो, कोई international financial organization को जा रहे हो, तो वहां पर जो officer को pay and allowances मिलेगा, जो borrowing organization का scheme है, उसी का स्कीम के हिसाब से आपका पे एंड अलाउंसेस फिक्स होगा. इन अदर ऑर्गेनाइजेशंस, अदर ऑर्गेनाइजेशन में अलग है, ऑर्गेनाइजेशन आपके के लिए दो ऑप्शन है. इनके अलावा अदर ऑर्गेनाइजेशंस में चाहे आपका जो पेरेंट कैडर का जो पे था आप उसको ले सकते हो, और अदरवाइज आप जिस बोरोइंग ऑर्गेनाइजेशन का जो पे रूल है उसके हिसाब से आप पे ले सकते हो. आपके लिए दो ऑप्शन है अदर ऑर्गेनाइज. मगर इस केस में आप कोई कॉन्स्टिट्यूशनल, स्टैट्यूटरी, बाइलेटरल, मल्टीलेटरल और कोई इंटरनेशनल फाइनेंशियल ऑर्गेनाइजेशन को जा रहे हो, तो उनका जो पे एंड अलाउंसेस है उसके हिसाब से आपका पे फिक्स होगा. मगर अदर ऑर्गेनाइजेशंस में क्या है, आपके लिए दो ऑप्शन है. चाहे आपका पेरेंट कैडर का पे को आप ले सकते हो, आप पेरेंट कैडर का पे नहीं ले सकते तो बोरोइंग ऑर्गेनाइजेशन का जो पे अलाउंसेस है उसको आप लोगे, तो आपके लिए दो ऑप्शन हो जाता है अदर ऑर्गेनाइजेशंस में. इस ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको थोड़ा ध्यान दीजिए. राइट, चलो नेक्स्ट पार्ट को चलेंगे. द प्रोविजंस ऑफ पेइंग टू द गवर्नमेंट वन थर्ड ऑफ द अमाउंट ऑफ फी अर्न बाय द ऑफिसर ड्यूरिंग शॉर्ट टर्म असाइनमेंट्स विद द इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस, ये रिमूव कर दिया गया. आप कोई शॉर्ट पीरियड के लिए कोई इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस में आपको कुछ एक शॉर्ट टर्म असाइनमेंट मिला और वहां पर आपको फी मिलेगा, तो वो फी का जो वन थर्ड अमाउंट आप गवर्नमेंट लेता था वो अभी रिमूव हो गया, अभी नहीं लेगा. आप शॉर्ट पीरियड के लिए कोई इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस में आप जाकर काम किया, कुछ असाइनमेंट्स किया, उसके लिए आपको फी मिलेगा. पहले क्या था, वो फी का वन थर्ड गवर्नमेंट को जाता था, अभी नहीं जाएगा, ये रिमूव कर दिया गया. तो इसी के हिसाब से अभी कोई डिस्टिंक्शन नहीं है, देयर विल नॉट बी एनी डिस्टिंक्शन बिटवीन इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस एंड अदर नेशनल ऑर्गेनाइजेशंस इन दिस रिस्पेक्ट. तो यही इसी मामला में अभी कोई डिस्टिंक्शन नहीं है जैसे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस एंड नेशनल ऑर्गेनाइजेशंस. तो वहां पर क्या था, पहले डिस्टिंक्शन था क्योंकि आप कोई इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस में शॉर्ट टर्म असाइनमेंट के लिए गया, आपको जो फी मिला उसका वन थर्ड गवर्नमेंट लेता था और अभी नहीं लेगा, वो रिमूव कर दिया गया. तो इसमें कोई इसी का मैटर में कोई डिफरेंस नहीं है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस एंड अदर नेशनल ऑर्गेनाइजेशंस. ठीक है, चलो. द ऑफिसर्स ऑन फॉरेन सर्विस एक्सेप्ट टू कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है. द ऑफिसर्स ऑन फॉरेन सर्विस एक्सेप्ट टू कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज व्हिच मे हैव देयर ओन रेगुलर पेंशन स्कीम्स शैल नॉट बी परमिटेड टू ज्वाइन द पेंशन स्कीम्स ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन अंडर एनी सर्कमस्टेंसेस. तो यहां पर दे दिया है द ऑफिसर्स ऑन फॉरेन सर्विस एक्सेप्ट, जो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज के अलावा, यदि विच मे हैव देयर ओन रेगुलर पेंशन स्कीम शैल नॉट बी परमिटेड टू ज्वाइन द पेंशन स्कीम्स ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन अंडर एनी सर्कमस्टेंसेस. इसको याद रखना है, आप फॉरेन सर्विस में जा रहे हो, हाँ कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है तो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी का जो बेसिकली पेंशन रूल है आप उसको अडॉप्ट कर सकते हो. मगर कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी के अलावा आप और कोई भी बॉडी को जा रहे हो तो वहां पर उनका कोई रेगुलर पेंशन स्कीम है और उसको आप ज्वाइन नहीं कर सकते क्योंकि आप टेम्पररी पीरियड के लिए जा रहे हो, आप रिवर्ट बैक कर जाओगे कुछ दिन के बाद आपका पेरेंट कैडर का. तो इस केस में आपका पेरेंट कैडर का पेंशन रूल को आपको फॉलो करना है. मगर यदि कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी होगा उसके कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी केस में क्या होगा ना, उनका जो रेगुलर पेंशन स्कीम है आप उसको अडॉप्ट कर सकते हो. ठीक है, तो वही दिया है, ऑफिसर में ज्वाइन द पेंशन स्कीम ऑफ द यूएन बॉडीज इन अकॉर्डेंस विद द रिलेवेंट रूल्स. जो यूएन बॉडीज में आप फॉरेन सर्विस में जाकर काम कर रहे हो तो यूएन बॉडी का जो रेगुलर पेंशन स्कीम है आप उसको अडॉप्ट कर सकते हो. ऑन ज्वाइनिंग द सेम द सर्विस रेंडर्ड बाय द ऑफिसर ड्यूरिंग द डेपुटेशन पीरियड, तो आप उनका पेंशन जो रूल है आप अडॉप्ट किया तो वहां पर जितना दिन पीरियड के लिए आप काम करोगे तो वो जो आपका पेरेंट कैडर का जो पेंशन रूल के लिए जो क्वालिफाइंग सर्विस में वो इंक्लूड नहीं होगा. तो आपको याद रखना है, कोई कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी में आप फॉरेन सर्विस में काम करने के लिए गया है तो वहां पर आपको ऑप्शन है, तो आप उनका
पेंशन स्कीम को अडॉप्ट कर सकते हो। और इसके अलावा आप कोई भी ऑर्गेनाइजेशंस में, आप फॉरेन सर्विस में गया काम करने के लिए, तो वहां पर आप उनका जो पेंशन स्कीम है उसको आप अडॉप्ट नहीं कर सकते। आपका पेरेंट का अडर का जो पेंशन स्कीम है उसको अडॉप्ट कर सकते हो। और ये जैसे कि एग्जांपल में दे दिया कि आप जाकर यूएन बॉडी में काम कर रहे हो और यूएन बॉडी का जो पेंशन स्कीम है आप उसको अडॉप्ट किया, और वहां पर जो यूएन बॉडी में आप जितना दिन काम किया वो आपका जो पेरेंट कैडर का जो पेंशन रूल है वहां पर जो क्वालिफाइंग सर्विस में वो इंक्लूड नहीं होगा। एंटायर एक्सपेंडिचर इन रेस्पेक्ट ऑफ पेंशन एंड लीव सैलरी कंट्रीब्यूशन फॉर द पीरियड ऑफ फॉरेन सर्विस शैल बी बर्न बाय द बोरोइंग ऑर्गेनाइजेशन फेलिंग व्हिच बाय द ऑफिसर, ये बताया था। तो जो दो कंट्रीब्यूशन होता है, एक पेंशन कंट्रीब्यूशन होता है, एक लीव सैलरी कंट्रीब्यूशन होता है, तो उसको बेसिकली आपका बोरोइंग ऑर्गेनाइजेशन देगा। जिस ऑर्गेनाइजेशन को आप फॉरेन सर्विस में गया है वो देगा, वो नहीं देता है तो कॉन्सर्न ऑफिसर ही देगा। ठीक है, तो इसको याद रखना है। द एंटायर एक्सपेंडिचर इन रिस्पेक्ट ऑफ पेंशन एंड लीव सैलरी कंट्रीब्यूशन फॉर द पीरियड ऑफ फॉरेन सर्विस शैल बी बर्न बाय द बोरोइंग ऑर्गेनाइजेशन फेलिंग व्हिच बाय द ऑफिसर, सो आइदर पे बाय द बोरोइंग ऑर्गेनाइजेशन और बाय द कॉन्सर्न ऑफिसर। और यहां पर एससीआरस का बात आता है, परफॉर्मेंस अप्राइजर और अनुअल कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट्स ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ फॉरेन सर्विस के ऊपर है। द कॉम्पिटेंट अथॉरिटी, जो बोरोइंग ऑर्गेनाइजेशन का कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है, वो आपका परफॉर्मेंस अप्राइजल और एससीआर जो एनुअल कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट है उसको मेंशन करेगा और पेरेंट कैडर डिपार्टमेंट को हैंड ओवर करेगा। वही दिया है, द कॉम्पिटेंट अथॉरिटी इन द ऑर्गेनाइजेशन एक्सेप्टिंग द ऑफिसर शैल प्रोवाइड एन एससीआर और परफॉर्मेंस अप्राइजल रिटेन इन सच फॉर्म एज प्रिस्क्राइब्ड अंडर दिस रूल्स। तो बेसिकली जो आपका फॉरेन एम्प्लॉयर है वो एक्चुअली आपका परफॉर्मेंस अप्राइजल और एनुअल कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट को मेंटेन करेगा और वो पेरेंट कैडर डिपार्टमेंट को हैंड ओवर करेगा। ठीक है, नेक्स्ट वन, द टर्म्स एंड कंडीशंस ऑफ फॉरेन सर्विस शैल बी फाइनलाइज्ड बाय द, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, द टर्म्स एंड कंडीशंस ऑफ फॉरेन सर्विस शैल बी फाइनलाइज्ड बाय द कंसर्न एडमिनिस्ट्रेटिव मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट इन अकॉर्डेंस विद द स्टैंडर्ड टर्म्स एंड कंडीशन प्रिस्क्राइब बाय द डिपार्टमेंट ऑफ पर्सनल एंड ट्रेनिंग। इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। तो जो भी टर्म्स एंड कंडीशन है फॉरेन सर्विस का वो फाइनलाइज करेगा जो कंसर्न एडमिनिस्ट्रेटिव मिनिस्ट्री और डिपार्टमेंट, किसके साथ कंसल्ट करेगा, जो स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड टर्म्स एंड कंडीशंस प्रिस्क्राइब बाय द डिपार्टमेंट ऑफ पर्सनल एंड ट्रेनिंग। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर भी क्वेश्चन आ सकता है। तो आपका जो कंसर्न एडमिनिस्ट्रेटिव मिनिस्ट्री और डिपार्टमेंट है तो वो बेसिकली जो टर्म्स एंड कंडीशंस रहेगा फॉरेन सर्विस का उसको फाइनलाइज किया जाएगा, जो स्टैंडर्ड टर्म्स एंड कंडीशंस ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ पर्सनल एंड ट्रेनिंग है उसके हिसाब से फिक्स, वो टर्म्स एंड कंडीशंस को फिक्स किया जाएगा फॉरेन सर्विस का। तो एन ऑफिसर ऑन फॉरेन सर्विस शैल बी कंसिडर्ड फॉर प्रमोशन ऑन हिज टर्म, प्रमोशन एज यूजुअल मिलेगा, इसको प्रोफॉर्मा प्रमोशन बोलते हैं। आप जैसे फॉरेन में बताया था अभी, आप फॉरेन सर्विस में आ गए और आपका प्रमोशन वहां पर पेरेंट कैडर में आपको प्रमोशन होना चाहिए, आप तो अभी पेरेंट कैडर में नहीं हो, वहां पर आपका जूनियर को प्रमोशन दिया जाएगा और यहां पर भी मान लिया जाएगा कि आपको प्रमोशन मिल गया। आप जब मान लिया जाएगा कि आपको प्रमोशन मिल गया, आप जाकर जब पेरेंट कैडर में जाओगे तो आप वही हायर पोस्ट में ज्वाइन करोगे और आपका ऑलरेडी वही हायर पे आपको मिलेगा। ठीक है, और फंडामेंटल रूल जो है, हम जानते हैं कि फंडामेंटल रूल 109 to 127 जो है फॉरेन सर्विस के ऊपर है, थोड़ा उसके ऊपर देख लेंगे। जो FR 109 है, फंडामेंटल रूल 109, दिस रूल अप्लाई टू दोज गवर्नमेंट सर्वेंट्स ओनली हु आर ट्रांसफर्ड टू फॉरेन सर्विस। ये जो फंडामेंटल रूल 109 है, जो भी गवर्नमेंट सर्वेंट फॉरेन सर्विस में जाएंगे ये फंडामेंटल रूल 109 लागू होगा, जो भी टर्म्स एंड कंडीशन है। नेक्स्ट है FR 110, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर क्वेश्चन आता है। नो गवर्नमेंट सर्वेंट मे बी ट्रांसफर टू फॉरेन सर्विस अगेंस्ट हिज विल, ये लाइन देखिए, इसके ऊपर क्वेश्चन आता है। नो गवर्नमेंट सर्वेंट मे बी ट्रांसफर टू फॉरेन सर्विस अगेंस्ट हिज विल, तो आपका कंसेंट लिया जाएगा, कंसेंट लेने के बाद आपको फॉरेन सर्विस में ट्रांसफर किया जाएगा, मगर कुछ कंडीशन है। कंडीशंस क्या है, जैसे कोई आप बोरोइंग ऑर्गेनाइजेशन को जा रहे हो और उसको पार्शियली और होली कंट्रोल बाय द गवर्नमेंट, उसको चाहे पार्शियली हो और होली कंट्रोल बाय द गवर्नमेंट, तो इस केस में आपका कंसेंट नहीं लिया जाएगा, आपको भेज दिया जाएगा। मगर ऐसा कुछ आप जो बोरोइंग ऑर्गेनाइजेशन को जा रहे हो, बेसिकली इट इज नॉट होली और पार्शियली फंडेड बाय द गवर्नमेंट, उसको ना गवर्नमेंट पार्शियली फंडिंग कर रहा है ना होल फंडिंग कर रहा है, तो उस केस में आपका कंसेंट लिया जाएगा। तो ये दोनों कंडीशंस को आपको याद रखना है।
तो ये जो दे दिया ये सेंटेंस, कभी कभी हम मान लेते हैं कि नो गवर्नमेंट सर्वेंट में भी ट्रांसफर टू फॉरन सर्विस अगेंस्ट हिज विल, आपका कंसेंट लिया जाएगा, कंसेंट के बाद ही आपको ट्रांसफर किया जाएगा। मगर इस मैटर में क्या है, यदि जो आप बोरोइंग ऑर्गेनाइजेशन को जा रहे हो वहां उसको एक्चुअली जो हो यहां पर दिया है, विच इज होली और सब्सटेंशियली ओन्ड और कंट्रोल बाय द गवर्नमेंट, चाहे पार्टली उसको गवर्नमेंट कंट्रोल कर रहा है कि होली कंट्रोल कर रहा है, तो इस केस में आपका कंसेंट का जरूरत नहीं है, आपको गवर्नमेंट भेज सकता है, ठीक है, आपका कंसेंट जरूरत नहीं होगा। मगर किस केस में कंसेंट जरूरत होगा, ये देखिए किस केस में कंसेंट जरूरत होगा, यदि आप जो फॉरेन सर्विस में जा रहे हो, जो बोरोइंग ऑर्गेनाइजेशन में जा रहे हो कि कोई लोकल फंड में जा रहे हो, वहां पर एक्चुअली इट इज नॉट एडमिनिस्टर्ड बाय द गवर्नमेंट, नॉट एडमिनिस्टर्ड बाय द गवर्नमेंट, इस केस में आपका कंसेंट लिया जाएगा कि आप फॉरेन सर्विस में जाओगे कि नहीं, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट था। और नेक्स्ट वन, ट्रांसफर टू फॉरेन सर्विस आउटसाइड इंडिया एंड इन इंडिया में बी सैंक्शन बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट, इसके ऊपर क्वेश्चन आ जाता है कि विद इन इंडिया आप फॉरेन सर्विस में जा रहे हो कि आउटसाइड इंडिया आप फॉरेन सर्विस में जा रहे हो, वहां पर इट मस्ट बी सैंक्शन बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट, इसके ऊपर क्वेश्चन आता है, ठीक है, ये 110 FR 110 के ऊपर पर्टिकुलरली क्वेश्चन आएगा ये, ठीक है, इसको FR 110 को आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और FR 111 क्या है, ए ट्रांसफर टू फॉरेन सर्विस इज नॉट एडमिसेबल अनलेस द ड्यूटीज टू बी ट्रांसफर्ड आफ्टर द ट्रांसफर आर सच एज शुड फॉर पब्लिक रीजन्स बी रेंडर्ड बाय गवर्नमेंट सर्वेंट, कोई ऐसा पब्लिक रीजन्स है तो वो पब्लिक रीजन्स में आपको भेजा जा रहा है फॉरेन सर्विस में, नहीं तो क्यों आपको भेजा जा रहा है फॉरेन सर्विस में, आप फॉरेन सर्विस में जा रहे हो मीन्स वहां पर पब्लिक इंटरेस्ट में आपका जो काम करना है वहां पर काम करना पड़ेगा, और आप जब फॉरेन सर्विस में जा रहे हो आपका पेरेंट कैडर पोस्ट में वो लियन रहेगा, ओके, आपका पेरेंट कैडर पोस्ट को फिलअप नहीं किया जाएगा, तो आप अब फॉरेन सर्विस में गए तो फॉरेन सर्विस में आप जाओगे वहां पर आपका लियन रहेगा, वो आपका पेरेंट कैडर पोस्ट के ऊपर लियन रहेगा, लियन मीन्स वहां पर आपको आपका पोस्ट को फिलअप नहीं किया जाएगा। टेम्पररी सर्वेंट, ये बोलते हैं कि टेम्पररी सर्वेंट को फॉरेन सर्विस में भेजा नहीं जाएगा, ऐसा नहीं, टेम्पररी सर्वेंट भी एलिजिबल फॉर फॉरेन सर्विस। नेक्स्ट वन, प्रिंसिपल टू बी अप्लाइड मोस्ट रिगोरसली इफ डिसीजन इज मेड टू लेंड गवर्नमेंट सर्वेंट टू प्राइवेट, यदि आपको कोई प्राइवेट अंडरटेकिंग्स को भेजा जा रहा है फॉरेन सर्विस में तो वहां पर एक्चुअली जो प्रिंसिपल्स है उसको रिगोरसली रिस्ट्रिक्टली फॉलो किया जाएगा यदि आपको कोई प्राइवेट अंडरटेकिंग्स को भेजा जा रहा है, ठीक है, तो ये जो है 100 FR 100 फंडामेंटल रूल 111 में मेंशन है, राइट। FR 112 देखेंगे, इफ ए गवर्नमेंट सर्वेंट इज ट्रांसफर टू फॉरेन सर्विस वाइल ऑन लीव, मैं इसको बताया था, यदि आप लीव में हो और आपका फॉरेन सर्विस में ट्रांसफर हो गया तो जिस डेट में आपको ऑर्डर मिलेगा उसी डेट से आपका फॉरेन सर्विस कमेंस होगा, भाई दिया ही सीजेस फ्रॉम द डेट ऑफ सच ट्रांसफर टू बी ऑन लीव एंड टू ड्रॉ लीव एंड टू ड्रॉ, यहां पर क्या है इसको मैं थोड़ा समझा देता हूँ, इसको डिस्कशन कर चुका हूँ, आप लीव में हो, आपको फॉरेन सर्विस में ट्रांसफर कर दिया गया, जिस डेट में आपको ऑर्डर मिलेगा उसी डेट से आपका फॉरेन सर्विस कमेंस हो गया और आपको जो लीव सैलरी मिल रहा था वो बंद हो जाएगा, क्योंकि चाहे आप लीव में हो, ऐसा नहीं है कि आप बोलोगे कि नहीं फॉरेन मेरा लीव कंप्लीट होने के बाद ही मेरा फॉरेन सर्विस कमेंस होगा, ऐसा नहीं, जिस डेट में आपको ऑर्डर मिलेगा, ओके, आप फॉरेन सर्विस में जा रहे हो जिस डेट में आपको ऑर्डर मिलेगा उसी डेट से आपका फॉरेन सर्विस कमेंस हो गया और आपको जो लीव सैलरी मिल रहा था पेरेंट कैडर से वो लीव सैलरी बंद हो जाएगा, ठीक है, ये 112 बहुत इंपॉर्टेंट है, FR 112 को आपको याद रखना है। और FR 113 क्या है, प्रोफॉर्मा प्रमोशन के ऊपर मैं बता चुका हूं, ये प्रोफॉर्मा प्रमोशन है, ये सेंटेंस को आपको याद रखना है, प्रोफॉर्मा प्रमोशन व्हाइल ऑन फॉरेन सर्विस गवर्न बाय 1 for 1 principle, 1 for 1 principle क्या है, मैं थोड़ा आपका जूनियर को ये दिया है, व्हेन ए गवर्नमेंट सर्वेंट जूनियर टू ए सीनियर गवर्नमेंट सर्वेंट इन फॉरेन सर्विस, जूनियर गवर्नमेंट सर्वेंट प्रमोटेड इन द ऑर्डिनरी लाइन, ए सीनियर गवर्नमेंट सर्वेंट इन फॉरेन सर्विस कैन बी गिवन प्रोफॉर्मा ऑफिशिएटिंग प्रमोशन इन देयर पेरेंट कैडर सब्जेक्ट ऑफ कोर्स टू देयर बीइंग कंसिडर्ड फिट बाय द कॉम्पिटेंट अथॉरिटी, वो इसको थोड़ा समझा देता हूँ, आप अभी तो पेरेंट डिपार्टमेंट में नहीं हो, आप अभी फॉरेन डिपार्टमेंट हो, तो जब प्रमोशन का बात आएगा आपका जूनियर को वहां पर प्रमोट कर दिया जाएगा क्योंकि आप अभी पेरेंट कैडर में नहीं हो, तो आपको आज यूजल प्रमोशन मिल जाएगा ऑफिशियली, आप अभी फॉरेन सर्विस में हो ना, आपको भी प्रमोशन मिलेगा और वो प्रमोशन को हम प्रोफॉर्मा प्रमोशन बोलते हैं, ऐसा नहीं है कि आपको प्रमोशन नहीं मिलेगा, यहां पर प्रमोशन मिलेगा, मगर रूल क्या है,
जैसे आप पेरेंट कैडर में नहीं हो, आपको प्रमोशन मिलना चाहिए, आप पेरेंट कैडर में नहीं हो तो आपका जूनियर को वहां पर प्रमोट कर दिया जाएगा, मगर यहाँ पर जो है आप फॉरेन सर्विस में हो ऑफिशियली भी आपको प्रमोशन मिल जाएगा, उसको हम प्रोफॉर्मा प्रमोशन बोलते हैं। जब आप रिवर्ट बैक कर जाओगे आपका पेरेंट डिपार्टमेंट को, आज उजल आप प्रमोटेड पोस्ट में ज्वाइन करोगे और आप वही हायर पे आपको मिलेगा। ठीक है, ये FR 113 बोल रहा है प्रोफॉर्मा प्रमोशन के ऊपर। और FR 14 को देखेंगे, ये गवर्नमेंट सर्वेंट इन फॉरेन सर्विस विल ड्रॉप पे फ्रॉम द फॉरेन एम्प्लॉयर। तो मैं बताया था आप फॉरेन सर्विस में हो, आपको जो पे मिलेगा वो किससे मिलेगा, फॉरेन एम्प्लॉयर से मिलेगा। कब से ना, जब आपको रिलीव कर दिया गया पेरेंट कैडर से, जब आपको रिलीव कर दिया गया तो वहां से आपका फॉरेन सर्विस कमेंस हो गया, और वहां से आपका आपको जो पे मिलेगा वो बेसिकली आपका फॉरेन एम्प्लॉयर देगा। ओके, तो ये गवर्नमेंट सर्वेंट इन फॉरेन सर्विस विल ड्रॉप पे फ्रॉम द फॉरेन एम्प्लॉयर फ्रॉम द डेट ऑन विच ही रिलिंक्विशेस चार्ज ऑफ हिज पोस्ट इन गवर्नमेंट सर्विस। तब जो ये भी है वो एडवांस सेटल होगा, आपका पे कितना होगा, आपका ज्वाइनिंग टाइम एडमिसेबल टू हिम एंड हिज पे ड्यूरिंग ज्वाइनिंग टाइम, ये सब विल बी फिक्स्ड बाय द अथॉरिटी सैंक्शनिंग द ट्रांसफर। जो अथॉरिटी आपका जो फॉरेन सर्विस के लिए आपको जो ट्रांसफर किया जा रहा है तो वो अथॉरिटी सैंक्शन करेगा कंसल्टेशन विद द फॉरेन एम्प्लॉयर। इन एडवांस ये सब सेटल होगा, आपका पे क्या होगा, आपको कितना ज्वाइनिंग टाइम मिलेगा, ज्वाइनिंग टाइम में आपका क्या पे क्या होगा, जो आपका जो लेंडिंग डिपार्टमेंट, आपका जो पेरेंट कैडर डिपार्टमेंट है वही लेंडिंग डिपार्टमेंट है, और जो सैंक्शन किया सैंक्शनिंग अथॉरिटी है आपको आपका जो फॉरेन सर्विस ट्रांसफर को सैंक्शन किया वो कंसल्ट करेंगे फॉरेन एम्प्लॉयर के साथ, कंसल्ट करके ये सब फिक्स करेंगे। ठीक है, ये FR 114 में है। ठीक है, तो ऑडिट इंस्ट्रक्शंस में क्या है यहाँ पर थोड़ा देख लेंगे। व्हेन एनी गवर्नमेंट सर्वेंट लेंट ऑन फॉरेन सर्विस कंडीशंस रिटायर्स फ्रॉम गवर्नमेंट सर्विस विदाउट एट द सेम टाइम रिटायरिंग फ्रॉम द सर्विस ऑफ दिस फॉरेन एम्प्लॉयर द अकाउंट्स ऑफिसर शैल कम्युनिकेट टू द फॉरेन एम्प्लॉयर स्टेटमेंट शोइंग द डेट ऑफ रिटायरमेंट एंड द अमाउंट ऑफ पेंशन ड्रॉन फ्रॉम द गवर्नमेंट। तो ये क्या है, जैसे आप अभी फॉरेन सर्विस में हो, आपका सुपर एनुएशन रिटायरमेंट हो गया, तो आपका अकाउंट ऑफिसर जो पेरेंट कैडर का वो फॉरेन एम्प्लॉयर को इन्फॉर्म करेगा कि इसी डेट में उनका रिटायरमेंट होने वाला है और रिटायरमेंट होने के बाद इतना पेंशन उनका फिक्स होगा। ये आपका पेरेंट कैडर का जो PAO है, पे एंड अकाउंट्स ऑफिसर, वो फॉरेन एम्प्लॉयर को इन्फॉर्म करेगा, क्योंकि आप अभी फॉरेन सर्विस में हो, आपका रिटायरमेंट डेट आ रहा है, तो जो पेरेंट कैडर का जो अकाउंट्स ऑफिसर है वो इन्फॉर्म करेगा कि इसी डेट में उनका रिटायरमेंट है, रिटायरमेंट होने के बाद उनको इतना पेंशन मिलेगा, तो आपका फॉरेन एम्प्लॉयर को इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। तो वहां पर फिर फॉरेन एम्प्लॉयर आपको इसके बाद भी कंटिन्यू कर सकता है, तो सो एज टू गिव फॉरेन एम्प्लॉयर द अपॉर्चुनिटी इफ ही इज इंक्लाइंड ऑफ रिवाइजिंग द एग्जिस्टिंग टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट। यदि आपका फॉरेन एम्प्लॉयर उसके बाद, यहाँ पे तो पेरेंट कैडर में तो आपका रिटायरमेंट हो गया क्योंकि आप टेम्पररी पीरियड के लिए आप फॉरेन सर्विस में आए थे और उसी टाइम में आपका रिटायरमेंट वहां पर हो गया, और आपका पेरेंट कैडर का अकाउंटिंग ऑफिसर जो है, अकाउंट्स ऑफिसर है, वो इन्फॉर्म कर दिया फॉरेन एम्प्लॉयर को कि रिटायरमेंट हो गया और उनको उनका पेंशन भी फिक्स हो गया, तो आपका अभी न्यू तो आपका फॉरेन एम्प्लॉयर आपसे भी काम ले सकता है, ऐसा कुछ नहीं, मगर विथ रिवाइजिंग कंडीशंस। ठीक है, तो यहां पर देखेंगे कुछ क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे, 10 MCQ क्वेश्चंस। फर्स्ट क्वेश्चन ये है कि टू स्टेटमेंट्स है, देखिए व्हिच ऑफ द अबव स्टेटमेंट्स आर करेक्ट वन देखेंगे। ठीक है, हम करेक्ट स्टेटमेंट्स को डिटेक्ट करेंगे। अपॉइंटमेंट ऑफ ए गवर्नमेंट, फर्स्ट स्टेटमेंट ये है, अपॉइंटमेंट ऑफ ए गवर्नमेंट एम्प्लॉय बाय ट्रांसफर आउटसाइड हिज नॉर्मल फील्ड ऑफ डिप्लॉयमेंट इज टर्म्ड एज डेपुटेशन। डेपुटेशन इज ट्रांसफर टू अनदर पोस्ट विद इन द सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट्स। ये करेक्ट है, क्योंकि आप आउटसाइड कैडर में, जैसे आप अभी पोस्टल डिपार्टमेंट हो, रेलवे डिपार्टमेंट में आप डेपुटेशन में चले गए, कि आप हेल्थ डिपार्टमेंट को चले गए, कि आप एजुकेशन डिपार्टमेंट को चले गए, कि आपका कोई कम्युनिकेशन डिपार्टमेंट को चले गए, तो सेंट्रल टू सेंट्रल, सेंट्रल टू स्टेट, कि स्टेट टू सेंट्रल, स्टेट टू स्टेट, और वहां पर आपको जो सैलरी मिलेगा वो कंसोलिडेटेड फंड से मिलेगा, मैं बताया था, ये सब डेपुटेशन, ये करेक्ट है। ठीक है, फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है। नेक्स्ट वन, फॉरेन सर्विस का मीनिंग देखेंगे। फॉरेन सर्विस मीन सर्विस इन विच ए गवर्नमेंट सर्वेंट रिसीव्स हिज पे, रिसीव्स हिज पे विद द सैंक्शन ऑफ द गवर्नमेंट फ्रॉम एनी सोर्स अदर देन द कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया। ये तो करेक्ट है, क्योंकि फॉरेन सर्विस में आपको जो पे मिलेगा विद द सैंक्शन ऑफ द गवर्नमेंट, नहीं, गवर्नमेंट सैंक्शन करेगा आपको जो पे मिलेगा, और आपको जो सैलरी मिलेगा वो सैलरी अदर देन द कंसोलिडेटेड फंड से मिलेगा, चाहे कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया कि कंसोलिडेटेड फंड ऑफ
स्टेट की कंसोलिडेटेड फंड ऑफ यूनियन टेरिटरी, मैं उसको तो बताया था आपको, दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है। तो यहां पर जो ऑप्शन सी करेक्ट है, ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर, बोथ स्टेटमेंट वन एंड टू बोथ आर करेक्ट वन, राइट। चलो क्वेश्चन नंबर टू, यहां पर थ्री स्टेटमेंट है, यहां पर थ्री स्टेटमेंट है फॉरेन सर्विस, यहां पर दिया है इनकरेक्ट, आप देखेंगे इनकरेक्ट स्टेटमेंट, तीनों स्टेटमेंट में कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है हम देखेंगे। फॉरेन सर्विस कमेंसेस फ्रॉम द डेट ऑफ रिलीफ फ्रॉम गवर्नमेंट सर्विस एंड एंड्स ऑन द डेट ऑफ टेकिंग ओवर चार्ज, ये तो करेक्ट है, मैं जिसको करेक्ट, ये करेक्ट है, इनकरेक्ट नहीं है, क्योंकि आपको फॉरेन सर्विस कमेंसेस फ्रॉम द डेट ऑफ रिलीफ, फ्रॉम फॉरेन सर्विस कमेंसेस फ्रॉम द डेट ऑफ रिलीफ फ्रॉम गवर्नमेंट सर्विस, ये तो ठीक है, आप पैरेंट कैडर में आपको जब रिलीव कर दिया गया वहां से आपका फॉरेन सर्विस कमेंस हो गया, और एंड कब होगा फॉरेन सर्विस ना, जब आप पैरेंट कैडर को रिवर्ट कर जाओगे और वहां पर फिर आपको चार्ज हैंड ओवर कर दिया जाएगा, तो वहां पर फॉरेन सर्विस एंड हो गया, तो ये स्टेटमेंट करेक्ट है। पे विल बी ड्रॉन फ्रॉम द पैरेंट डिपार्टमेंट ड्यूरिंग एंटायर फॉरेन सर्विस, ये गलत है, जो आपको पे मिलेगा फॉरेन सर्विस में आपको पेरेंट डिपार्टमेंट से नहीं मिलेगा, आपको कौन देगा, आपका फॉरेन एम्प्लॉयर ही आपको पे देगा, तो ये गलत है, स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। आप, मैं बताया था आपका पेरेंट डिपार्टमेंट नहीं देगा, फॉरेन एम्प्लॉयर देगा। सेकंड स्टेटमेंट गलत है, इफ ए गवर्नमेंट सर्वेंट इज ट्रांसफर टू फॉरेन सर्विस ड्यूरिंग लीव, ड्यूरिंग लीव मैं बताया था, ड्यूरिंग लीव, आप लीव में हो, आपको फॉरेन सर्विस में ट्रांसफर कर दिया गया, तो जिस डेट में आपको ऑर्डर मिलेगा उसी डेट से आपका फॉरेन सर्विस कमेंस हो गया, और आपको पेरेंट कैडर से जो लीव सैलरी मिल रहा था, जब आप लीव में होते हैं लीव सैलरी मिलता है, वो बंद हो जाएगा, तो वही दिया है, इफ ए गवर्नमेंट सर्वेंट इज ट्रांसफर टू फॉरेन सर्विस ड्यूरिंग लीव फॉरेन सर्विस कमेंसेस आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ लीव, नो ये गलत है, नॉट आफ्टर कंप्लीशन ऑफ द, ये भी गलत, तो दोनों स्टेटमेंट गलत हो गया, ये स्टेटमेंट गलत है, ठीक है, ये भी स्टेटमेंट गलत है, ठीक है, क्योंकि आप लीव में हो, जब आपको फॉरेन सर्विस में ट्रांसफर कर दिया जाता है, तब आप जिस डेट में आपको ऑर्डर मिलेगा उसी डेट से आपका फॉरेन सर्विस कमेंस होगा, और आपको जो पेरेंट कैडर से जो लीव सैलरी मिल रहा था वो बंद हो जाएगा, तो दोनों वो इनकरेक्ट पूछा है, तो सेकेंड थर्ड स्टेटमेंट बोथ आर इनकरेक्ट वन, तो ऑप्शन बी इज द करेक्ट आंसर, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर थ्री को चलेंगे, इन व्हिच फंडामेंटल रूल इट इज मेंशन दैट नो गवर्नमेंट सर्वेंट मे बी ट्रांसफर टू फॉरेन सर्विस अगेंस्ट हिज विल, मैं बताया था, तो ये जो है, यदि जो बोरोइंग ऑर्गेनाइजेशन है, जो फॉरेन ऑर्गेनाइजेशन है, पार्शियली और होली कंट्रोल बाय द गवर्नमेंट, मींस वहां पर आपको नहीं पूछा जाएगा, आपका कंसेंट नहीं लिया जाएगा, आपको फॉरेन सर्विस में ट्रांसफर कर दिया जाएगा, यदि आपका जो बोरोइंग ऑर्गेनाइजेशन है इट इज नॉट पार्शियली और कंट्रोल्ड बाय द गवर्नमेंट, इस केस में आपका कंसेंट लिया जाएगा। पर ये जो है ओवरऑल हम एक जनरली एवरेज बेसिस में लेते हैं कि आपका गवर्नमेंट सर्वेंट का कंसेंट लिया जाएगा फिर फॉरेन सर्विस में ट्रांसफर किया जाएगा, नहीं कि, तो ये जो है FR आप देख लीजिए, फंडामेंटल रूल 110 में क्लियरली मेंशन है, ठीक है, तो यहां पर ऑप्शन ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर फोर देखेंगे, यहां पर भी दो स्टेटमेंट्स है, और यहां पर दिया है विच ऑफ द बिलो स्टेटमेंट्स आर इनकरेक्ट वन, इनकरेक्ट पूछा है, तो नो गवर्नमेंट सर्वेंट मे बी ट्रांसफर टू फॉरेन सर्विस अगेंस्ट हिज विल सब्जेक्ट टू द कंडीशन दैट दिस रूल शैल नॉट अप्लाई टू द ट्रांसफर ऑफ ए गवर्नमेंट सर्वेंट टू द सर्विस ऑफ ए बॉडी व्हिच इज होली और सब्सटेंशियली ओन्ड और कंट्रोल्ड बाय द गवर्नमेंट, ये एक्चुअली करेक्ट है, नो गवर्नमेंट सर्वेंट मे बी ट्रांसफर टू फॉरेन सर्विस अगेंस्ट हिज विल सब्जेक्ट टू द कंडीशन, ये कंडीशन है, यदि वो बॉडी को होली और सब्सटेंशियली ओन्ड और कंट्रोल्ड बाय द गवर्नमेंट है, वहां पर ये रूल अप्लाई नहीं होगा कि आपका कंसेंट लिया जाएगा और आपको भेजा जाएगा, ये रूल नहीं रहेगा, मगर सेकंड क्या है, ये एक्चुअली करेक्ट है, कंसेंट ऑफ ए गवर्नमेंट सर्वेंट नेसेसरी फॉर फॉरेन सर्विस टू लोकल फंड्स ओनली इफ सच लोकल फंड्स आर नॉट एडमिनिस्टर्ड बाय द गवर्नमेंट, ठीक है, यहां पर वो एक्चुअली जो लोकल फंड को आपको आपका फॉरेन सर्विस में आपका ट्रांसफर हो रहा है और इट इज नॉट एडमिनिस्टर्ड बाय द गवर्नमेंट, आपका कंसेंट लिया जाएगा, ये दोनों स्टेटमेंट एक्चुअली करेक्ट है, तो यहां पर इनकरेक्ट पूछा है, तो ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर, नाइदर वन नॉर टू, क्योंकि दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट हो गया, तो यहां पर जो आंसर होगा ऑप्शन डी होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, अगेन टू स्टेटमेंट्स आर देयर, इनकरेक्ट स्टेटमेंट्स को हम डिटेक्ट करेंगे, कंट्रीब्यूशन एट द प्रिस्क्राइब्ड रेट्स हैव टू बी पेड टू गवर्नमेंट फॉर पेंशन और सीपीएफ एंड लीव सैलरी,
द कॉन्ट्रीब्यूशन आर पेबल ड्यूरिंग लीव टेकन वाइल इन फॉरिन सर्विस। आपको मैं बताया था कि दो कंट्रीब्यूशंस गवर्नमेंट को दिया जाएगा, पेंशन कंट्रीब्यूशन और एक लीव सैलरी कंट्रीब्यूशन। मगर उसमें एक कंडीशन था, जब आप लीव में हो, जब आप छुट्टी में हो, ये दोनों कंट्रीब्यूशंस आपको देना नहीं पड़ेगा। तो कंट्रीब्यूशंस आर पेबल ड्यूरिंग लीव आर पेबल, ये गलत है, ये जो सेकेंड सेंटेंस है गलत। द कंट्रीब्यूशंस आर पेबल ड्यूरिंग लीव टेकन वाइल इन फॉरिन सर्विस। तो चाहे पेंशन कंट्रीब्यूशन की लीव सैलरी कंट्रीब्यूशन, चाहे फॉरेन एम्प्लॉयर देगा कि कंसर्न गवर्नमेंट एम्प्लॉय देगा, आइदर पे बाय द फॉरेन एम्प्लॉय और बाय द कंसर्न गवर्नमेंट एम्प्लॉय। मगर आप जब लीव में हो, आप फॉरेन जब लीव में हो, तो आपको ये दो दोनों कंट्रीब्यूशंस देना नहीं पड़ेगा। तो मगर यहां पर दिया है क्या है, द कंट्रीब्यूशन आर पेबल, तो ये गलत हो गया स्टेटमेंट। ये यहां पर आर नॉट पेबल होना चाहिए। नो ग्रेचुटी और पेंशन शुड बी रिसीव्ड फ्रॉम द फॉरेन एम्प्लॉयर विदाउट द सैंक्शन ऑफ द गवर्नमेंट। ये करेक्ट है, आपको कोई ग्रेचुटी पेंशन फॉरेन एम्प्लॉयर से रिसीव नहीं करना है विदाउट द सैंक्शन ऑफ द गवर्नमेंट, ये करेक्ट है। तो यहां पर इनकरेक्ट पूछा है, तो इनकरेक्ट में क्रॉस साइन लगा दिया। ओनली वन आंसर इज बी, ऑप्शन बी, राइट। चलो क्वेश्चन नंबर सिक्स। व्हेन एनी गवर्नमेंट सर्वेंट लेंट ऑन फॉरेन सर्विस कंडीशंस रिटायर्स फ्रॉम गवर्नमेंट सर्विस विदाउट एट द सेम टाइम रिटायरिंग फ्रॉम द सर्विस ऑफ हिज फॉरेन एम्प्लॉयर द डैश शैल कम्युनिकेट टू द फॉरेन एम्प्लॉयर स्टेटमेंट शोइंग द डेट ऑफ रिटायरमेंट। द डैश शैल कम्युनिकेट टू द फॉरेन एम्प्लॉयर ए स्टेटमेंट शोइंग द डेट ऑफ रिटायरमेंट एंड द अमाउंट ऑफ पेंशन ड्रॉन फ्रॉम द गवर्नमेंट। आप अभी फॉरेन सर्विस में हो और आपका रिटायरमेंट डेट आ रहा है, सुपर एनुएशन रिटायरमेंट डेट आ रहा है, तो आपका पैरेंट कार्ड का जो अकाउंट ऑफिसर है वो फॉरेन एम्प्लॉयर को बताएगा कि इसी डेट में उसका रिटायरमेंट है और रिटायरमेंट के बाद उतना पेंशन मिलेगा, ये इन्फॉर्म किया जाएगा। क्योंकि आप फॉरेन सर्विस में हो और उसी टाइम में आपका रिटायरमेंट आ गया, तो आपका पेरेंट कार्डर का अकाउंटिंग ऑफिसर जो पीए, ये करेक्ट आंसर है। जो पे पे एंड अकाउंट्स ऑफिसर है वो एक्चुअली फॉरेन एम्प्लॉयर को इन्फॉर्म करेगा कि आपका इसी डेट में आपका रिटायरमेंट है और रिटायरमेंट के बाद आपका इतना पेंशन फिक्स होगा, तो उसके बाद आपका फॉरेन एम्प्लॉयर आपसे काम ले सकता है जो कंडीशंस को रिवाइज करके। ठीक है, यहां पर जो ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर। ठीक, क्वेश्चन नंबर सेवन। डैश प्रमोशन वाइल ऑन फॉरेन सर्विस गवर्न बाय वन वन फॉर वन प्रिंसिपल एडहॉक डायरेक्ट प्रोफॉर्मा पेंडिंग प्रोफॉर्मा प्रमोशन, इसके ऊपर मैं बता चुका हूं ऑलरेडी। तो जो क्वेश्चन नंबर सेवन, ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर एट। अगेन थ्री स्टेटमेंट्स आर देयर करेक्ट। देखेंगे, ट्रांसफर टू फॉरेन सर्विस आउटसाइड इंडिया एंड इन इंडिया मे बी सैंक्शन बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट, ये करेक्ट है। चाहे आप आउटसाइड में आपका ट्रांसफर हो रहा है कि इन इंडिया में आपका ट्रांसफर हो रहा है, तो वहां पर इट मस्ट बी सैंक्शन बाय द गवर्नमेंट, ये करेक्ट है। ए गवर्नमेंट सर्वेंट इन फॉरेन सर्विस विल ड्रॉप पे फ्रॉम द फॉरेन एम्प्लॉयर फ्रॉम द डेट ऑन व्हिच ही रिलिंक्विशेस चार्ज ऑफ हिज पोस्ट इन गवर्नमेंट सर्विस, ये भी ठीक है। जिस डेट में आपको आपका पेरेंट कैडर से आपको रिलीव कर दिया जाता है, तो वहां पे आपका फॉरेन सर्विस कमेंस हो जाता है और वहां से आपको जो पे मिलेगा, पे एंड अलाउंसेस मिलेगा, कहां से, फॉरेन एम्प्लॉयर से, ये भी करेक्ट है। टेम्पररी सर्वेंट्स आर नॉट एलिजिबल फॉर फॉरेन सर्विस, ये गलत है। टेम्पररी सर्वेंट्स भी फॉरेन सर्विस के लिए एलिजिबल है, टेम्पररी सर्वेंट को भी फॉरेन सर्विस में भेजा जाएगा। तो यहां पर दिया है टेम्पररी सर्वेंट आर नॉट एलिजिबल, ये गलत है। तो यहां पर आपको आंसर मिल गया, तो करेक्ट दिया है, तो ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर, राइट। क्वेश्चन नंबर नाइन। द टर्म्स एंड कंडीशंस ऑफ फॉरेन सर्विस शैल बी फाइनलाइज्ड बाय द कंसर्न्ड एडमिनिस्ट्रेटिव मिनिस्ट्री और डिपार्टमेंट इन अकॉर्डेंस विद द स्टैंडर्ड टर्म्स एंड कंडीशंस प्रिस्क्राइब्ड बाय द डैश। जो भी फॉरेन सर्विस में आप जा रहे हो, जो स्टैंडर्ड टर्म्स एंड कंडीशंस है, इसको कौन प्रिस्क्राइब कर रहा है, जो आपका कंसर्न मिनिस्ट्री और डिपार्टमेंट उसको फॉलो करेगा। तो जो फॉरेन सर्विस का जो स्टैंडर्ड टर्म्स एंड कंडीशंस एक्चुअली प्रिस्क्राइब बाय द डिपार्टमेंट ऑफ पर्सनल एंड ट्रेनिंग, डीओपीटी, डिपार्टमेंट ऑफ पर्सनल एंड ट्रेनिंग, ये फिक्स करता है जो स्टैंडर्ड टर्म्स एंड कंडीशन है और कंसर्न एडमिनिस्ट्रेटिव मिनिस्ट्री और डिपार्टमेंट उसको फॉलो करेगा। ठीक है, ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर। लास्ट क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन 15 क्वेश्चन है। ए सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफिसर शैल बी एलिजिबल फॉर फॉरेन सर्विस ओनली आफ्टर ही हैज कंप्लीटेड डैश ऑफ सर्विस। तो आप सर्विस में कितना ईयर्स कंप्लीट करने के बाद आप फॉरेन सर्विस के लिए एलिजिबल हो, 9 ईयर्स। सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफिसर शैल बी एलिजिबल फॉर फॉरेन सर्विस ओनली आफ्टर ही हैज कंप्लीटेड 9 ईयर्स ऑफ सर्विस,
ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर. 11, टू स्टेटमेंट्स है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट्स को डिटेक्ट करेंगे. द प्रोविजंस ऑफ पेइंग टू द गवर्नमेंट 1/3 ऑफ द अमाउंट ऑफ फी अर्न बाय द ऑफिसर ड्यूरिंग शॉर्ट टर्म असाइनमेंट्स विद द इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन. ये अभी इनकरेक्ट ये नहीं है. अभी 1/3 जैसे आप इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस में शॉर्ट टर्म के लिए आपको कुछ असाइनमेंट दिया गया और वो असाइनमेंट आप करने के लिए आपको फी मिल रहा है और फी से जो जितना फी मिलेगा वो उसका 1/3 गवर्नमेंट लेता था मगर अभी उसको रिमूव कर दिया गया. अभी उसको रिमूव कर दिया, आप फी का 1/3 आप गवर्नमेंट को पेमेंट नहीं करोगे. तो मगर यहाँ पर दिया है अर्न बाय द ऑफिसर ड्यूरिंग शॉर्ट टर्म विद द इंटरनल ऑर्गेनाइजेशन प्रोविजन ऑफ पेइंग, ये गलत हो गया क्योंकि अभी वो रिमूव कर दिया गया. और इसी मैटर में जो नेशनल ऑर्गेनाइजेशन और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में अभी कोई डिफरेंस नहीं है. पहले क्या था, आप नेशनल ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे थे और कोई असाइनमेंट मिला, आपको फी मिल रहा है तो आपको देना नहीं पड़ता था. मगर आप इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में काम करते थे शॉर्ट टर्म असाइनमेंट, आपको जो पे मिलता था, आपको जो फी मिलता था उसका 1/3 आप गवर्नमेंट को देते थे मगर अभी रिमूव हो गया. तो इस मैटर में कोई डिस्टिंक्शन नहीं है अभी नेशनल और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में. देयर विल बी डिस्टिंक्शन, ये गलत हो गया, ये जो स्टेटमेंट गलत हो गया क्योंकि अभी इसी मैटर में अभी कोई डिस्टिंक्शन नहीं है. दोनों मैटर में चाहे आप नेशनल ऑर्गेनाइजेशन में काम करो कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में काम करो, कोई शॉर्ट टर्म असाइनमेंट में आपको फी मिल रहा है तो आपको उस फी का 1/3 गवर्नमेंट को पेमेंट नहीं करना पड़ेगा. तो इस मैटर में आपका देयर विल बी नो डिस्टिंक्शन होना चाहिए, यहाँ पर नो होना चाहिए बिटवीन इंटरनल ऑर्गेनाइजेशन इन द अबव रिस्पेक्ट. तो ये एक्चुअली दोनों गलत है, ये इनकरेक्ट पूछा है, दोनों गलत है. तो ऑप्शन बी इज द करेक्ट आंसर. चलो क्वेश्चन नंबर 12, द लिमिट ऑफ डैश ईयर्स इन वन स्ट्रेच एंड डैश ईयर्स इन द एंटायर कैरियर ऑफ फॉरेन सर्विस टू ऑर्गेनाइजेशन शैल नॉट बी एक्सटेंडेड और अंडर एनी सर्कमस्टेंसेस. मैं बताया था जो आप डेपुटेशन फॉरेन सर्विस में जा रहे हो, टेन्योर जो है वो 5 ईयर्स है और एक्सटेंड होकर वो 7 ईयर्स होगा, उससे ज्यादा नहीं होगा. ठीक है, आपको आंसर मिल गया 5.7, ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 13, द एंटायर एक्सपेंडिचर इन रेस्पेक्ट ऑफ पेंशन एंड लीव सैलरी कंट्रीब्यूशन फॉर द पीरियड ऑफ फॉरेन सर्विस शैल बी बर्न बाय द डैश. जो पेंशन एंड लीव सैलरी कंट्रीब्यूशन, मैं बताया था दो कंट्रीब्यूशन आपको देना पड़ेगा, पेंशन और लीव सैलरी. चाहे आपका फॉरेन एम्प्लॉयर देगा, फॉरेन एम्प्लॉयर मना कर देता है तो कंसर्न एम्प्लॉय देगा. ठीक है, तो यहां पर आपको मिल गया करेक्ट आंसर, शैल बी बर्न बाय द आइदर बोरोइंग ऑर्गेनाइजेशन और बाय द कंसर्न ऑफिसर. आपका बोरोइंग ऑर्गेनाइजेशन आपका जो पेंशन कंट्रीब्यूशन है, लीव सैलरी कंट्रीब्यूशन है, गवर्नमेंट को देगा, आपका डिपार्टमेंट को देगा, आपका पेरेंट कैडर डिपार्टमेंट को देगा. वो मना कर देता है तो कंसर्न एम्प्लॉय पे करेगा. ठीक है, तो ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर. क्वेश्चन नंबर 14, मोड ऑफ सिलेक्शन फॉर द पोस्ट इन केस ऑफ फॉरेन सर्विस मे बी बेस्ड ऑन. मोड ऑफ सिलेक्शन के ऊपर मैं बताया था, चाहे एडवर्टाइजमेंट हो, एडवर्टाइजमेंट होगा और आप अप्लाई करोगे, सपोज फॉरेन सर्विस में जाने के लिए एडवर्टाइजमेंट होगा, और एडवर्टाइजमेंट नहीं है तो आपको नॉमिनेट गवर्नमेंट कर सकता है, आपको नॉमिनेट कर सकता है फॉरेन सर्विस में भेजने के लिए, और एक डायरेक्ट ऑफर है. तो तीनों है, तो आंसर मिल गया आपको आइदर एडवर्टाइजमेंट और नॉमिनेशन और डायरेक्ट ऑफर. तो ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर. आज का लास्ट क्वेश्चन है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट्स हम देखेंगे. ओके, कौन सा स्टेटमेंट गलत है? द फॉरेन फॉर फॉरेन सर्विस द ऑफिसर शुड नॉट हैव डेल्ट विद द बोरोइंग ऑर्गेनाइजेशन द लास्ट 5 ईयर्स. ये करेक्ट है क्योंकि आप जो बोरोइंग ऑर्गेनाइजेशन में जा रहे हो, लास्ट 5 ईयर्स में आपका कोई ऑफिशियल डीलिंग उसके साथ नहीं था, ये नहीं होना चाहिए, ये करेक्ट है. An officer shall be allowed to proceed on foreign service to organizations in which he or any of his blood relations in connection with the setting of or management of the organization. ये गलत है क्योंकि आप जिस organization में जा रहे हो, जिस borrowing organization में foreign service में जा रहे हो, उसके साथ आपका चाहे आपका कोई blood relations का कोई it means communication नहीं होना चाहिए. तो वही दिया है, मगर यहाँ पर दिया officer shall not be allowed होना चाहिए यहाँ पर, तो ये गलत हो गया. An officer shall be allowed to proceed on foreign service to organizations in which he or any of his blood relations in connection with the. तो आपका और आपका कोई blood relation का connection है borrowing organization के साथ, उस case में आपको allow नहीं किया जाएगा, मगर यहाँ पर allow कर दिया गया, लिखा गया, ये गलत है. तो incorrect पूछा है, तो only 2 is the incorrect answer. ठीक है, तो इतना ही था
आज का। सो माई फ्रेंड्स प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल, लाइक माई चैनल एंड शेयर माई चैनल सो दैट यू कैन गेट नोटिफिकेशन फॉर माई अपकमिंग वीडियोज एंड देन जस्ट यू वेट नेक्स्ट पार्ट ऑल्सो आई विल रिलीज रिलेटेड टू द रेपुटेशन एंड फॉरेन सर्विस विद इन शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम। थैंक यू एंड नमस्कार टू ऑल ऑफ यू।